अब जब आपने खुद से वादा कर लिया है तो आपके लिए रास्ते खोलने वाले हैं। जिन लोगों ने आपको कभी कमजोर समझा, अब वही लोग आपके सामने झुकेंगे। जिन हालातों ने आपको तोड़ा, अब वही हालात आपके लिए रास्ता बनाएंगे। और अब सुनिए वो 5 वाक्य जो आपकी किस्मत की गूंज हैं। इन वाक्यों को रोज सुबह 3 बार बोलिए। आपकी ऊर्जा, आपकी सोच और आपका भाग्य बदल जाएगा। पहला, मैं ब्रह्मांड की असीम शक्ति से जुड़ा हूं। दूसरा है, मेरे जीवन में अब सब कुछ मेरे पक्ष में हो रहा है। तीसरा, मैं हर दिन अधिक समृद्ध, शांत और शक्तिशाली हो रहा हूं। इस समय आपके जीवन में ऐसे मौके आने वाले हैं जो पहले कभी अनुभव नहीं किए होंगे। आपके आसपास की ऊर्जा बदल रही है। आपके रिश्ते गहरे हो रहे हैं। आप अकेले नहीं हैं। जब आप सबसे ज्यादा टूटे महसूस करते हैं, वही समय होता है जब यूनिवर्स आपके सबसे पास होता है। हर दर्द का एक उद्देश्य होता है। वो दर्द आपकी आत्मा को संवारता है। आप विशेष हैं। इस पूरे ब्रह्मांड में आपकी तरह कोई नहीं है। आपके सपने सच होंगे। शायद थोड़ा समय लगे, लेकिन वह पूरे होंगे। चमत्कार होते हैं और अगला चमत्कार आपके जीवन में ही होने वाला है। यूनिवर्स कहता है कि जब आपने यह सुन लिया है, अब जब आपने खुद को स्वीकार कर लिया है, अब जब आपने खुद से वादा कर लिया है, तो आपके लिए रास्ते खोलने वाले हैं। जिन लोगों ने आपको कभी कमजोर समझा, अब वही लोग आपके सामने झुकेंगे। जिन हालातों ने आपको तोड़ा, अब वही हालात आपके लिए रास्ता बनाएंगे। और अब सुनिए वो 5 वाक्य जो आपकी किस्मत की गूंज हैं। इन वाक्यों को रोज सुबह 3 बार बोलिए। आपकी ऊर्जा, आपकी सोच और आपका भाग्य बदल जाएगा। पहला, मैं ब्रह्मांड की असीम शक्ति से जुड़ा हूं। दूसरा है, मेरे जीवन में अब सब कुछ मेरे पक्ष में हो रहा है। तीसरा, मैं हर दिन अधिक समृद्ध, शांत और शक्तिशाली हो रहा हूं। इस समय आपके जीवन में ऐसे मौके आने वाले हैं जो पहले कभी अनुभव नहीं किए होंगे। हरामी तुम्हारी करनी मैं बदनामी। दिल्ली वाली मैं अधमुल्ली, जितनी गोरी उतनी बादामी।